हमारे मरीज़ का नाम शहीदुल्लाह है। डी खान से हम आए हैं। हमने पूरे इस्लामाबाद में उसका इलाज किया, डी खान भी घुमाया, मुल्तान वाली साइड पे भी लेके गया, लेकिन कोई शिफा उसको नहीं हुई। यहाँ पे लाया सीपीटी में, वो उधर माशाल्लाह उसको बहुत फ़र्क पड़ा है, तकरीबन 70% फ़र्क पड़ा है। अभी माशाल्लाह बहुत बेहतर है वो। लोगों के लिए आपका क्या मशवरा? लोगों के सर, बस मैं तो लोगों को ये मशवरा है कि यहाँ पे आए, ना ऑपरेशन की ज़रूरत है ना दवाई की, बस सिर्फ 2 मिनट का इलाज है ना, वो यहाँ से सेट हो जाता है फिर। थैंक यू।